प्राथमिक विद्यालय स्यावरी में कक्षा 8 की छात्रा हूँ। तुम बताओ। मैं कक्षा 8 की छात्रा हूँ। मैं खांसी जुकाम की बहुत बीमारियाँ बढ़ रही हैं। सब लोग अंग्रेजी दवाइयों की तरफ बढ़ते हैं, वो हमारे शरीर के लिए बहुत नुकसानदायक होती है। इसीलिए हमने घरेलू नुस्खा निकाला है। हमने घरेलू सामान से ये जड़ी बूटियों का आविष्कार किया है। हमने इसमें तुमने क्या क्या मिलाया? बेटा थोड़ा आगे आओ। हमने इसमें तुलसी के पत्ते और अदरक, तुलसी के पत्ते सुखाकर और अदरक और शहद ये सब मिलाकर इनकी गोलियां बनाइए। फिर इन गोलियों को सुखाकर अपने बच्चों को पिलाइए गर्म पानी में। इन बच्चों को गर्म पानी में पिलाइए। इससे आपको बहुत आराम मिलेगा। सेहत के लिए ये सही भी है। बना के दिखाओ जरा, आराम से बनाओ बिल्कुल। तो ये गोलियों का आकार कितना होना चाहिए? इतना। ठीक है, और बनाओ। तो ऐसा तो नहीं है कि अगर ये इनका अगर हम साइज बड़ा ले लेंगे तो बच्चों को नुकसान करेगी? नहीं होगी सर। देखिए हमारी गोली तैयार हो गई है। अच्छा ये बताइए कि अगर इसको बच्चे खा लेंगे तो ऐसा तो नहीं है जैसे सिरप में साइड इफेक्ट वगैरह हो रहे हैं? नहीं। अखबारों में और चैनलों में देखा था कि कुछ सिरप ऐसा था जिससे नहीं बीमार हो गए थे, कुछ बच्चों की मृत्यु भी हो गई थी। नहीं सर कुछ वो नहीं होगा। अगर इसको कोई भी खा ले, कोई भी इसको अगर बिना खांसी वाला भी खा ले तो कोई नुकसान नहीं होगा। गर्म पानी के साथ हम एक गोली खा सकते हैं। उससे अगर राहत मिलेगी। जैसे अगर बहुत छोटा बच्चा है, अगर 6 महीने का या उससे छोटा बच्चा है, उनको भी क्या गोलियां दे सकते हैं? यस तो सर। इसमें हमें गोलियों का आकार थोड़ा छोटा करना पड़ेगा। हाँ, इनको फोड़ के फिर इनमें थोड़ा शहद और मिला के फिर दे। इनमें कुछ और बोलो इनके बारे में। और ये मतलब इसमें और इसके अलावा क्या क्या इसमें कर सकते हैं हम? और इसमें इसको मिला के ये बहुत आसान है बनाना। आप अपने घर पे भी बना सकते हैं। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो देखना जरूर, सब लोगों को भी दिखाना। ये बहुत अच्छी है हमारे शरीर के लिए। हो गया सर अभी 20 सेकंड बाकी है। तो अच्छा ये बताओ कि अगर हम इसमें तुलसी के पत्ते अगर हम गीले ले लें तो उसमें तो भी बन जाएगा कि तुलसी के पत्ते हमें सुखाने पड़ेंगे क्योंकि गीले पत्ते वो फिसल नहीं पाएंगे, उसमें मिक्स नहीं हो पाएंगे। हाँ। और उनकी